हेलो एवरीवन, दिस इज थर्ड रेसिपी फ्रॉम लेफ्ट ओवर राइस। और ये आज हम बना रहे हैं लेमन राइस, जो इजी है और मिनटों में रेडी हो जाती है। एक कढ़ाई में मैंने तेल ली, उसमें जीरा, राई, कड़ी पत्ता और मिर्ची डाल के उसको थोड़ा सौटे करके उसमें हल्दी और नमक डाल दी। फिर उसमें बचे हुए मैंने चावल ऐड की। फिर उसको अच्छे से स्टर कर ली, वो अच्छा सा प्यारा सा येलो कलर आने के लिए। फिर उसमें मैंने 2 चम्मच लेमन जूस डाली। आप अपने हिसाब से ज्यादा और कम कर सकते हैं। फिर उसको थोड़ा स्टर कर लें, ज्यादा देर नहीं पकाने की जरूरत, बस 2 से 3 मिनट लगेगा। फिर आप उसमें हरा धनिया डाल के गार्निश कर लीजिए और इंजॉय कर लिया अपना लेमन राइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चाल चल तू अपनी, मैं तुझे पहचान लूंगा। मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा। तुझे पसंद है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा।